यारो कल मेरा ड्रोन क्रैश हो गया जिससे काफ़ी बड़ा नुकसान हो गया मेरा। और जब इसको बनवाने के लिए शॉप पे गया तो वहाँ बजट लगभग 20,000 का बताया गया। अब समझ नहीं आ रहा था कि यार क्या करूँ, और मम्मी भी घर पे नहीं थी तो आज खाना भी खुद से बनाया। ज़्यादा कुछ नहीं, बस दाल चावल और भिंडी की सब्ज़ी। फिर शाम को घर पे कुछ दोस्त आ गए जिनसे थोड़ा मन हल्का हुआ। कहीं भी जाते तुम चद्दर देखोगे, कभी सोफा देखोगे। देखना चाहिए ना घर में क्या क्या यूज हो रहा अरे है। तो यार तुम किसी घर बैठे हो, साले शादी ब्याह में जाओ, ठीक है। अब मैं ससुर की चद्दर देखो तो हमें कैसा है, कहाँ से लिए हो।